नमस्कार, मैं अमित and welcome to Handmade by Amit. Of course, this is the first video for my channel. A quick introduction, I think it is necessary. मुझे बेसिकली वुड या लकड़ियों से बहुत प्यार है और इसी कारण से मैं छोटे छोटे आर्टिकल्स मेड आउट ऑफ वुड बनाता हूँ और दैट इज़ व्हाट दिस चैनल इज़ ऑल अबाउट. और पिछले 10 या 15 साल में देयर हैज़ बीन अ लिटिल बिट ऑफ चेंज. आगे जो भी होता था या जो भी मैं बनाता था उसके लिए ये स्कैफ का the chisels which are there. I'm just showing you a few so that you have an idea. So ये chisels मैं यूज़ करता था. फिर यूज़ करने के बाद इसे पॉलिश करो, फिर उसके बाद there was lot of hassle. बट आज आपको जो और मतलब आज नहीं अब कुछ अरसों से मैं इसे यूज़ करता हूँ विच इज़ अ ग्राइंडर बेसिकली. और इस ग्राइंडर के साथ जो डिस्क लगा हुआ है मैं ये आपको क्विकली दिखा देता हूँ. सो दिस इज़ बेसिकली अ फ्लैप डिस्क, यानी बहुत सारे सैंड पेपर को अगर जोड़ दिया जाता है, मोड़ के जोड़ा जाता है. सो ये जो सैंड पेपर है ये बेसिकली 60 ग्रिड का है. देखिए 60 लिखा हुआ है. सो दैट इज़ व्हाट आई विल बी यूजिंग. और क्विकली इस सैंड पेपर या जो फ्लैप डिस्क जिसे हम कहते हैं, इसके सहारे हम जो क्रिएट करेंगे वो है ढेर सारे मेरे पास टेम्पलेट्स बने हुए हैं एज़ फार एज़ दी स्पैचुलाज आर कंसर्न. बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं स्पैचुलाज के और उनमें से ये जो टेम्पलेट है ये वाला. सो दिस स्पैचुला विच इज़ आई एम गोइंग टू क्रिएट. सो किस लकड़ी के ऊपर में क्रिएट कर रहे हैं वो थोड़ा इम्पॉर्टेंट है, उसके बारे में भी आपको बता देते हैं. सो दिस इज़ महगनी और इनमें मैंने ऑलरेडी इस स्पैचुला को लेके इसके ऊपर रख के उसका पेंसिल से या शार्पी से आप उसको ट्रेस कर लीजिए एंड देन आफ्टर उसका कटिंग एंड फिनिशिंग जो होता है या विद द हेल्प ऑफ अपना जो एंगल ग्राइंडर है उससे इसे हम शेप करेंगे. फिर उसके बाद सैंडिंग करेंगे. सैंडिंग करने के बाद ऑयलिंग करेंगे. ऑयलिंग से पहले थोड़ा सा पानी में भिगा के उसका ग्रेन्स पॉप अप करेंगे सो दैट आप जब उसे यूज़ करते हैं सो देन या उसे आप धोएंगे तो पहली बार तो ग्रेन पॉप अप फिर नहीं होगा. सो दैट विल बी दी प्रोसेस. इसके बाद आप पूरा वीडियो देखिए और एंजॉय कीजिए. अगर आप लाइक माइंडेड हैं, इफ़ यू लाइक वुड, इफ़ यू लाइक पावर कार्विंग, सो डेफिनेटली मेरे साथ बने रहने के लिए इन दी एंटायर जर्नी ऑफ दिस यू कैन सब्सक्राइब. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे सो देन ऑफ कोर्स you can like it and you can comment on to as to what would you like to see next. मैं different tools, different तरीके का tools which are available in the market today for power carving which goes across with the angle grinder. With the help of angle grinder जो चीज़ बनते हैं तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा and that will be the entire journey of this channel put together. So keep watching and see as to what is the outcome of the spatula at the end. And till such time, I'll catch you on the next one.